कप सिरप भर्ती गाड़ी जबत संबलपुर जिला बीरमहाराजपुर रास्तार दुर्दुरा छकरे कप सिरप भर्ती गाड़ी को जबत करिछि सुबलया पुलिस 2000 बोतल कप सिरप जबत होइछि। जबत कप सिरप आनुमानिक मूल्य 4 लाख टंका हेबो। देखो ये कप सिरप जी आम चालाण हो प्राय सब भुवनेश्वर कटक साइड रू आसूची से विभिन्न जो गला रास्ता अच्छी जो कौन पुलिस को अवॉइड करने विभिन्न रूट अवलम्बन रूट्रे से नौकरी आज आप देखुं सब पुलिस स्टेशन प्रेमिसेस गोटे बेस्ट ऑन स्पेशल इनपुट आमती गोटे रेड कर गोटे गाड़ी एक्सयूवी गाड़ी जप्ती होती गाड़ी रू आमर 13 बक्स प्लस कप सिरप बाहरी जहाँ मोर देन माने 2000 बॉटल्स अच्छी जब देखा गले यार तो जो प्राइस अच्छी लेवल प्राइस अच्छी तो से 4 लाख पाखापाखि अच्छी किंतु मार्केट प्राइस इज मोर देन 10 लाख।